मेरे काफ़ी पेशेंट्स कंप्लेन करते हैं कि उनको खाना खाने के बाद बहुत एसिडिटी होती है, खट्टी डकार आती है, सीने में जलन और पेट फूल जाता है या उनका फैटी लीवर होता है। आप ट्राई कीजिए आयुर्वेद का प्रीबायोटिक गट ड्रिंक, जो ऐसे फूड इंग्रेडिएंट से बना है जो आपके पेट के गैस्ट्रिक जूस को रिड्यूस करता है और डकार, एसिडिटी, गैस, ब्लोटिंग जैसी तकलीफ में फ़ायदा करता है। इससे आपको काफ़ी लाइट फील होगा और आप आराम से मनपसंद खाना खा पाएंगे। तो वेट किस बात का है, अभी ऑर्डर कीजिए।